तो यार इस बार ना रात के तकरीबन 3 बजने वाले हैं और यहाँ पे स्नो स्टॉर्म आया हुआ है। मेरे पीछे देखते हैं वहाँ पे पार्टी से निकली है। मार्च की 18 तारीख हो गई है और देखें अभी तक स्नो स्टॉर्म नहीं खत्म हो रहा है इधर। आज स्नो स्टॉर्म आ गया, काफ़ी शदीद वाली बर्फबारी की प्रेडिक्शन है आज। क्या बनेगा आज हमारा इस साल? समर कब आएगा? समर छोड़ो, स्प्रिंग कब आएगा? हमें तो स्प्रिंग का बड़ा बेशिद्दत से इंतज़ार है। अक्टूबर से समर विंटर शुरू हुआ है, मार्च आ गया, बल्कि मार्च भी ख़त्म होने वाला है, लेकिन विंटर नहीं ख़त्म हुआ। विंटर छोड़ो, बर्फ़बारी नहीं ख़त्म हो रही। बर्फ़बारी ख़त्म होगी तो पिघलेगी, फिर जाके धूप निकलेगी और स्प्रिंग आएगा, बाहर आएगी। खैर अभी तो रात के तकरीबन 3 बज गए हैं, लोग अपने अपने घरों को जाने, मेरा भी जाना बनता है। मिलते हैं फिर और बर्फ़बारी।